सत श्री अकाल, मैं हाँ जसवीर ते टीवी पंजाब दे प्रोग्राम पंजाब नाउ च तुहाडा स्वागत है। कांग्रेस च उथल पुथल शुरू हो गई है, धड़ियां दे विच कांग्रेस वंडी हुई नज़र आ रही है। हाईकमान दे वलों सुनेहे कोई किसे तरीके दे लैके आ रहा है तो कोई किसे तरीके दे लैके आया। कोई कहिंदा आ कि नहीं, पंजाब च कोई गठजोड़ नहीं होएगा आम आदमी पार्टी नाल। कोई हाईकमान नाल मुलाकात करके आण के इत्थे कहिंदा आ कि नहीं, गठजोड़ तां हो चुका आ, ਐਵੇਂ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆ। ਚੱਲ ਕੀ ਰਿਹਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਠਾਰ ਬਣਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ, ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਵਕਤ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਗੱਠਜੋੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਕਿਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ? ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਚਰਚਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿ अरविंद केजरीवाल हो रही तो भगवंत मान हो रही अज सनतकारां नाल मीटिंग कर दिया, अमृतसर दे विच मीटिंग की, फिर उहदे तो बाद जलंधर च मीटिंग की। पर इस मीटिंग दे विच जिहड़ा आ उह मीडिया तो दूरी बना के रखी जाती है। मीडिया नूं क्यों नहीं ढुकण दिता गया नेड़े? की सारे मीडिया नूं नहीं ढुकण दिता जांदा, जां कुछ खास मीडिया नूं परमिशन है पर बाकियां नूं नहीं है? कारण की है? थोड़ा बहुता कल दी भी चर्चा करांगे कि कल दा समागम ਕਿੱਥੇ ਬੋਲਦਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਕੂਲ ਆਫ ਐਮੀਨੈਂਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਹੜੇ ਪੇਚੇ ਫਸੇ ਹੋਇਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਸਿਆਸਤ ਗਰਮਾਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ। 50,000 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖ ਗਏ ਇੱਕੋ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛੇੜੀ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਮੰਗਦੀ ਹੈ, ਸਨਾਤਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ 'ਚ ਛੇੜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਪੁਰਾਣੀ ਲੀਹ 'ਤੇ ਤੁਰ ਪਏ ਨੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ, हिंदुत्व के एजेंडे के उत्ते फोकस करना शुरू कर दिता है, उस आधार पर चोण लड़ी जाएगी, जां 9 साल दियां कोई अपनियां प्राप्तियां भी गिनाईयां जाणगियां। उधर दूजे पासे भारतीय जनता पार्टी च हिलजुल भी हो रही है, उस मध्य प्रदेश के जिथे प्रधानमंत्री अज 50,000 करोड़ के प्रोजैक्टा का नींह पत्थर रखते, उस मध्य प्रदेश के उमा भारती बांह उची करके कह दें लै इदा कि मैं सिर्फ 5 साल की रैसट ली सी सियासत चो, सियासत छड़ी नहीं है, इस बार दियां चोणां लड़ांगी भावें मैं 75 साल की होवां ते भावें मैं 85 साल की होवां। फिर वो भाजपा की शर्त कित्थे जाएगी? तमाम नुक्तियां दे उत्ते करांगे चर्चा। चर्चा करन लई मेरे नाल मौजूद रहणगे सीनियर पत्रकार राजीव भास्कर जी। भास्कर साहब जी आया, बहुत बहुत शुक्रिया जसवीर जी। भास्कर साहब, शुरुआत आपां कांग्रेस तो कर लैने आ। कांग्रेस दे विच एक अजीब तरीके की स्थिति जिहड़ी बनी हुई है, ਬਾਜਵਾ ਕਹਿੰਦੇ 10 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ, ਉਧਰੋਂ ਸਿੱਧੂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਲੈ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਪਾਹੀ ਆ, ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਜਰਨੈਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਰਨੈਲ ਨੂੰ ਸਿਪਾਹੀ ਕਦੀ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਸੱਤ ਵਚਨ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲਓ। ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੁਨੇਹਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਰਵਨੀਤ ਬਿੱਟੂ ਆਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ, ਜਾਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣੀ, ਹੋ ਗਿਆ ਗੱਠਜੋੜ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲਣੀਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਖਾਤੇ ਕੁਝ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ KC ਵੇਣੂ ਗੋਪਾਲ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆਂ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕਿਸੇ ਗੱਠਜੋੜ ਦੀ ਕੋਈ ਚਰਚਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਦੇ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆਂ, ਗੱਠਜੋੜ ਹੋ ਗਿਆ। ਚੱਲ ਕੀ ਰਿਹਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਹਨੇਰੇ 'ਚ ਰੱਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਧਿੱਜਦੀ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ? ਦੇਖੋ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਰਣਨੀਤੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੂਬੇ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨਾ ਕਹਿਣ, ਔਰ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਲੀਡਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਗੱਠਜੋੜ ਨਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ, ਔਰ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤਕਰੀਬਨ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਗੱਲ ਇੰਡੀਆ ਅਲਾਇੰਸ ਦੀ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ KC ਵੋਨੀ ਗੋਪਾਲ ਉਸ 14 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ, ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀਗੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਔਰ ਮੋਟਾ ਮੋਟਾ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜਦ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੌਨਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ 2 ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸੀਗੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਤੀ ਹੋਈ ਸੀਟਾਂ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅਲਾਇੰਸ ਪਾਰਟਨਰ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਅਲਾਇੰਸ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਰਟ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਮਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਓਬਜੈਕਸ਼ਨ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਗਲਤ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਚਾਹੇਗੀ ਕਿ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ, ਔਰ ਜਦ ਤੱਕ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤਦ ਤੱਕ ਇਹ ਅਲਾਇੰਸ ਸਿਰੇ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਹਜੇ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੀਡਰ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ PPCC ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ
और लीडर ऑफ अपोजिशन प्रताप सिंह बाजवा उन्होंने लगातार यह सुर अलापिया होया है कि ना इन्हों के नाल तो आप 5 मिनट नहीं बह सकते और इन्हों के नाल तो किसी भी तरीके असी अलायंस नहीं कर सकते। असी अपनी हाईकमान में दसता है कि इन्हों के नाल बिल्कुल भी पंजाब दे विच अलायंस ना करना, जे कितने अलायंस किया तो कांग्रेस में सब तो वड्डी ढाल लगेगी पंजाब की पॉलिटिक्स दे विच, जिथे पंजाब दे विच कांग्रेस रिवाइवल दे उस कंडे खड़ी है कभी भी एक बार फिर कांग्रेस सत्ता पक्ष वल आ सकती है। हुण इदां दे हालात दे विच रवनीत सिंह बिट्टू उन्हां दा कल दा बयान, उन्होंने एक तीर तो तीन निशाने मारन की कोशिश की, एक तो प्रताप सिंह बाजवा ते राजा वड़िंग उन्होंने दो टुक शब्दों के कह दिता कि जे तुसी हाईकमान की गल्लां नूं नहीं मानते तो फिर रिजाइन दे दो भरावा, तुसी इह गल जनता दे विच मीडिया दे विच क्यों कह रहे हो कि इदां दे अलायंस नहीं होएगा, और अगर यह गल कह रहे हो वह भी यह गल जानते हुए कि सीनियर लीडरशिप भावें हुण मल्लिका अर्जुन खड़गे भावें हुण राहुल गांधी भावें हुण सोनिया गांधी हुण इन्हां तों वड्डे लीडर तो कांग्रेस दे विच है नहीं, यह इंडिया अलायंस पार्टनर दे नाल लगातार पींगा वधा रहे ने, और उस तो बावजूद भी जे तुसी उस अलायंस दे किसी पार्टनर दे खिलाफ पंजाब दे विच मुहिम छेड़ रहे हो तो गल कित्थे जाके टिकूगी। या तो हाईकमान ने तुहानूं इह सिरे तों क्या होया होए, क्योंकि राजा वड़िंग जद भी अपनी गल करदे ने वो कहिंदे ने साडे कोल कोई भी इदां दी इनफॉर्मेशन नहीं है कि यह अलायंस हो गया। हुण राजा वड़िंग जी यह भी दस दो कि हाईकमान ने तुहानूं इह गल कहती है ढुकवें तरीके नाल कहती है कि साडा आम आदमी पार्टी दे नाल कोई भी अलायंस नहीं होएगा, जे इह गल कहती है तो यह गल तुसीं मीडिया नूं भी और अपने वर्करां नूं भी दस दो कि मैनूं हाईकमान ने कहता है, मैनूं राहुल गांधी ने कहता है, मैनूं खड़गे साहब ने कहता है कि आम आदमी पार्टी दे नाल साडा किसी भी तरीके का अलायंस नहीं होएगा, फिर तो गल बनती है भी अगे यह गल तुरेगी नहीं। हुण जद रवनीत सिंह बिट्टू उन्हां दे वखरे सुर, दूजे पासे जिहड़े नवजोत सिंह सिद्धू उन्हां दा उस अलायंस प्रपोज अलायंस नूं समर्थन देना, यह एक कंफ्यूजन की स्थिति। अच्छा एक एक, एक दे विच थोड़े जिहा होर थोड़ा जिहा कर दिओ, दिलचस्प गल यह है भास्कर साहब कि पंजाब दे विचों जिहड़े CWC दे मैंबर आ ना वह कोई नहीं बोलता पाया इस गठजोड़ दे उत्ते, बोलते कौन आ जिहड़े CWC दे मैंबर नहीं आ, तुहानूं अंबिका सोनी का कोई बयान नहीं सुनेगा, तुहानूं चरणजीत सिंह चन्नी का कोई बयान नहीं सुनेगा, तुहानूं मनीष तिवाड़ी होरां दा कोई बयान नहीं सुनेगा, बयान किहदा सुनदा, राजा वड़िंग दा, प्रताप बाजवा दा, नवजोत सिद्धू दा, रवनीत बिट्टू दा। देखो CWC मैंबर है कौन पंजाब दे विच, अंबिका सोनी वह पंजाब दे नाल भावें राज्य सभा चन्नी होरी तो हैगे ने, चन्नी उन्हां दी गल करन लगे आपां, चन्नी उन्हां ने अज एक लीडर ने, हालांकि तुसीं इस गल नूं कह भी सकते हो और तुसीं कहोगे भी कि चन्नी उन्हां नूं एक कथित तौर पर एक लीडर नूं दस्या, कांग्रेस दे वड्डे लीडर ने, बड़े फायर ब्रांड लीडर ने, कि उन्हां दी मीटिंग कल परसों खड़गे साहब नाल भी होके हटी है और राहुल गांधी नाल भी शायद होके हटी है, उन्हां ने इस अलायंस नूं सिरे तों ना किया, पर चन्नी उन्हां ने कभी यह गल मीडिया नाल नहीं कही। हुण उस कांग्रेसी लीडर दे कान च माई हुई फुक कि वाकई फूक बन के हवा बन के अगे तुरेगी, क्योंकि इस मुद्दे से हजे कोई बोल, अगर तुसीं सेंटर दा सिनैरियो देखो तो सेंटर दे सिनैरियो दे विच इह अलायंस हो के रहेगा, क्योंकि इस अलायंस दे विच जिस तरह असीं अपने प्रोग्रामां दे विच कई बार कह चुके हैं कि इह उस पेड़ दे विच 26-28 लोग लटके हुए ने जिन्हां ने छाल मारी थले शेर बैठा है, शेर खा जूगा, और ना तो उस पेड़ का कुछ बनना है ना लटके हुए लोगों का कुछ बनना है जे एक भी बंदा उत्थों छाल मार गया, क्योंकि यह अलायंस ऑलरेडी एक तरीके नाल कि भी इन्हां दी सीट शेयरिंग फार्मूला कभी सक्सैसफुल नहीं हो सकता, यह गल्लां भी आम लोगों के तुरदी है। और जब कांग्रेसी पंजाब दे यह गल कहिंदे ने ना कि नहीं इन्हां दे नाल साडा कोई अलायंस नहीं हो सकता, तो वह गल पेड़ तो छाल मारन वाली लगती है, इदां लगता है कि कांग्रेस जिदे करके सारे उत्थे पेड़ ते लटके ने जे उही छाल मार दे भावें एक सूबे दे विच ही छाल मार दे ते फिर अलायंस दा बनूगा की, इह ते मजबूरी है कि इस अलायंस नूं लगातार अगे वधाना, जे वाकई BJP नूं हराण दी मोदी साहब नूं हराण दा तुसीं दम भरदे हो, जे आपस विच ही तुहाडा गठजोड़ नहीं हो पाएगा ते किस मूंह नाल तुसीं अगे लोक सभा चोणां दे विच अपने कैंडीडेट उतारोगे। 450 सीटां इदां दी आइडेंटिफाई इंडिया अलायंस कर चुकी है, अज मोदी साहब भाषण दे रहे थे तो इंडिया नूं इंडी इंडी कही जांदे सीगे, तो मैनूं लगदा सीगा वी शायद इन्हां दे मूँह चो आ नहीं निकल रहा, नाल उह कहिंदे सी इंडी और नाल कहिंदे सी कमंडिया, यानी कमंडिया दे विच ते आ निकल जांदा सीगा, इंडिया दे विच इंडी ते जाके खा उह ते जाण के भी चीज़ां हो रहियां ने, पर सब तो वड्डी गल इह वी हैगी है ना कि जे गठजोड़ हो भी जांदा आ
इत्थे तां समस्या वड्डी इह है कि अकाली दल बसपा दा वोटर जिहड़ा उह इक दूजे नूं वोट ट्रांसफर नहीं कर पाया जलंधर दी जिमनी चोण च ओ वोट उस तरीके नाल नहीं एक पासे वल पई इह तां फिर दोनों एक दूजे दीआं मुखालिफ पार्टियां आ इन्हां दी वोट ट्रांसफर किवें होएगी जे गठजोड़ हो जांदा की इह संभव हो पाएगा जां इह जे रल के लड़दे आ तां ज़्यादा नुकसान होएगा वक्खरे तौर ते लड़दे आ ते थोड़ा बहुता नफा हो सकदा आ कांग्रेस कि पोजिशन से खड़ी है हूँ कांग्रेस को सुनेहा कि हाईकमान आता गल तो ये उत्ते टिकी है चर्चा उधरले पासे नूं तुरनी है पर कारण की है दोनों पार्टियां इंडिया गठजोड़ भी तो पंजाब दे विच अरविंद केजरीवाल तो भगवंत मान होरी भी मीडिया तो दूरी क्यों बना रहा है कुछ एंकरां दे उत्ते पाबंदियां इंडिया गठजोड़ ने लातियां बैन लाता कि इन्हां दे प्रोग्रामां च नहीं जाना तो अज समागमां दे विच मीडिया नूं परे रख्या गया जिहड़ी इंडस्ट्रियलिस्टां नाल मीटिंग सी कारण की है जिक्र छेड़दे हां छोटे जिहे विराम तो बाद ब्रेक तो बाद तुहाडा स्वागत है आपां गल इंडिया गठजोड़ वल्लों कीती गई एंकरां दे बाइकॉट तो कर लैंदे हां 12 क एंकर जिहड़े उह हैगे आ नैशनल चैनलां दे इह उह एंकर आ जिन्हां नूं सारा ही मुल्क जाणदा और सारा मुल्क इह वी जाणदा कि जदों उह एंकर बैठे हुंदे किसी प्रोग्राम च ते बीजेपी दे स्पोक्सपर्सन नूं बिठाउण दी लोड़ कई वारी पैंदी नहीं है इस तरीके नाल उह चर्चा जिहड़ी आ तुरदी इंडिया गठजोड़ ने मीटिंग च फैसला लै लिया कि इन्हां 12 दे 12 एंकरस दा आपां करदे आ बाइकॉट इन्हां दे प्रोग्रामां च कोई भी नहीं जाएगा जदों इह सद्दणगे कोई बहस जिहड़ी आ उह ऑर्गनाइज़ करनगे भास्कर साहब आम तौर ते बंदा मीडिया नूं दौड़दा है लीडर कदी मीडिया तों दूरी बणाउंदे नहीं आ और ये टॉप दे जिहड़े हैगे एंकर हैगे ने जिहड़े जर्नलिस्ट हैगे ने इस मुल्क दे जिहड़े जाण पछाण वाले आ सानूं तां कोई पता नहीं 4 बंदे जाणदे होणे जां नहीं जाणदे होणे पूरा मुल्क जिन्हां नूं जाणदा बाइकॉट करता अगले ने कहिंदे ना पर लो भाई इंडिया गठजोड़ दे विच पहली बार नहीं है यह प्रपोजल राहुल गांधी उन्होंने जब अपनी भारत जोड़ो यात्रा खत्म करने तो बाद इंडिया की अलायंस की मीटिंग जी बेंगलुरु दे विच हुई सी उत्थे भी रखी सी जी और बकायदा तौर पर इस मुद्दे के उत्ते स्ट्रैटेजी बनाने की गल की गई और जिहड़ी कल भी मीटिंग सी कोआर्डीनेशन कमेटी की उस मीटिंग के एजेंडे दे विच भी सीट शेयरिंग तो अलावा पबलिसिटी मीडिया सोशल मीडिया रिसर्च यह भी टॉपिक रखे सी उहदे उत्ते कमेटियां बना दित्तियां गई हैं और आने वाले टाइम जे राहुल गांधी उन्हों का प्रपोजल इंडिया अलायंस ने मान लिया तो मेन स्ट्रीम मीडिया तो उन्होंने दूरियां बनाने का फैसला कर लिया है जेडे 12 एंकर की लिस्ट है ना तुसी बिल्कुल ठीक किया सानू कोई जानता होए ना जानता होए पर इन्हां 12 नू सारे दे सारे जानते हैं और जानते भी किस करके ने जिस करके उन्होंने इंडिया के अलायंस ने बैन किया है हुण तुसी सोशल मीडिया के कभी भी एक एट रैंडम खोल के देख लो कि उत्थों सब तो उत्तों कि चीज़ शुरू होंदी है उहदे विच एंटी मोदी कैंपेन सब तो ज़्यादा चल रहा है और सब तो ज़्यादा इन डिमांड भी हैगा और उन्हां चैनलों के व्यूज़ की गल करिए ते 3-4-5 लाख तो व्यूज़ शुरू होंदे ने जब एंटी मोदी कैंपेन नू सोशल मीडिया के उत्ते इन्ना वड्डा हुंगारा मिलेगा फिर मेन स्ट्रीम मीडिया नू इंडिया क्यों पुछेगा वो क्यों नहीं मेन स्ट्रीम मीडिया की बजाय सोशल मीडिया के उत्ते जिहड़ा पब्लिसिटी के उत्ते पैसा खर्च करना उत्थे वो करनगे और यह फैसला रस्मी तौर पर इंडिया अलायंस ने लै लिया यह 12 एंकरों के उत्ते लाया हुआ बैन इन्हां दे प्रोग्रामों के अपने रिप्रजेंटेटिव ना भेजन का फैसला यह उस तरफ ही जा रहा है जिस गल की गल भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी उन्होंने की थी और याद रखो कि भारत जोड़ो यात्रा के भी राहुल गांधी ने पूरी अपनी यात्रा के मेन स्ट्रीम मीडिया तो दूरी बना के रखी थी एक भी इंटरव्यू उन्होंने उन्होंने एंकरों नू उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया नू नहीं दिता जिस मेन स्ट्रीम मीडिया ने राहुल दी उस भारत जोड़ो यात्रा नू पहले 10-15-20-25 दिन इग्नोर किया सीगा और बहुत टाइम तक तो राहुल गांधी की टी शर्ट की गल तो मेन स्ट्रीम मीडिया के उत्ते होंदी रही पर भारत जोड़ो नू मिलन वाले समर्थन के बारे किसी मीडिया ने नहीं दिखाया यही हालात रहे तो मैनू लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कोई इदा का फैसला लै लैन कि इन्हां दे चैनलों के उत्ते कही हुई गल कोई फायदा नहीं देंदी ना तो कोई हुण अडानी साहब जिदा दुकाना ते कई बार लिखा ना कि फैशन के दौर में गरंटी की इच्छा मत रखें तो फिर ये भी हो सकता कि इन्हां दे प्रोग्राम दे विच किसे सच की जिहड़ी उम्मीद ना रखो इदां दीआं चीज़ां भी बहुत सारिया निकल के आ सकदियां पर इत्थे तां मन के चलो कि वह भाई पक्ष पूरदे आ मन के चलदे आ पक्ष पूरदे आ तां करके उन्हां नूं बैन कर रहे आ
पर इधर पंजाब दे विच की गल हुई है, पंजाब तो मीडिया तो दूरी का तो बनाई है, खास तौर पर जिहड़े सनअतकारां नाल मिलनी दा प्रोग्राम रख्या, उत्थे मीडिया नूं परे परे का तो रख्या जा रहा है। भास्कर साहब देखो, अक्सर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या फिर केंद्र सरकार या भाजपा दे उत्ते इल्जाम लांदे हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया नूं उन्होंने अपने वश च कर लिया। वश च किदां करदे ने मीडिया नूं, उहदी सानूं कहण दी जरूरत नहीं क्योंकि असीं खुद भी मीडिया दा हिस्सा। उस तों बाद तुसीं इह देखो कि जिहड़ी हुण पंजाब वाले जिन्हों कई बार विरोधी पार्टियां छोटा मोदी भी कह दें, यानी केजरीवाल साहब की गल कहने, उन्होंने अक्सर विरोधी पार्टियां छोटे मोदी, हम कांग्रेस की गल कर लीए, कांग्रेस के भी बहुत सारे लीडर केजरीवाल साहब न छोटा मोदी कहते हैं, पर छोटा मोदी वाली गल भी हैगी है। हूँ पंजाब के जिन्ना मर्जी मीडिया लै लो तुम, जेडे भी सोशल मीडिया के कुछ एक कैटेगरी छड़ के हूँ अरविंद केजरीवाल होना या भगवंत मान होना या आम आदमी पार्टी की सरकार के उत्ते अगर कोई मीडिया उन्होंने आखे नहीं लगता तो वह मीडिया की वो एडवरटीजमेंट कहते हैं बड़े वे वे गफ्फे देंगे ने, और वह गफ्फे रोकने की धमकी दे करके कई बार तो विरोधी लीडर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के माइक तो कैमरे खड़े से खड़े रह जाते हैं, पर वो जोड़े मीडिया वाले उस इवेंट को कवर करते हैं बह जाते हैं और बाद चो अद्धी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ही अपने माइक वगैरह वापस लैके भी जाते गए देखे गए हैं। तो इस करके मीडिया नूं अज हुण अज दी गल तुसीं मैनूं पुछी है, अज हुणे जलंधर जद यह प्रोग्राम असीं करके थोड़ी देर पहले दी गल हैगी है, हुण जलंधर दे विच सनअतकारां नाल मीटिंग होई, उस सनअतकारां दी मीटिंग दे विच मीडिया नूं कंप्लीटली बैन करता। मेरी DPRO दफ्तर दे विच गल होई, वह कहिंदे नहीं मीडिया बिल्कुल भी अलाउड नहीं, तो मैं कहा जी वह जिहड़ा अपना वाला मीडिया हैगा वो अलाउड हैगा, वो कहंदे कि अपना वाला केड़ा जी, वो कहंदे जी सानू कुछ नहीं पता, सानू उत्तों हुक्म आया कि अपना पराया वो आप देखन, लेकिन सानू हुक्म है कि मीडिया नू सनअतकारां दे नाल होण वाली मीटिंग दे आले दुआले भी फटकना नहीं देना। जे तुसी उस वैन्यू यानी जिसे बाट कैसल दा वैन्यू रखिया है उहदे बाहर भी कोई कैमरा लैके एक नज़र आए तो उत्थों भी भजाण दा पूरा प्रोग्राम, वो केजरीवाल हुण केजरीवाल दी सरकार ही कहांगे आपां हैगी ते मान साहब दी है, हुण ऐ क्यों किस गल तो डर लगता मीडिया तो कि मीडिया तुहाडे फंक्शन दे विच खलेरा पा देंदे ने। हुण मीडिया उहदे विच उठाए गए सवाल, सनअतकार कुछ सवाल पुछणगे, सनअतकारां दी अज खबरां भी छपियां हुई हैं कि बहुत सारी मंग असी सरकार तो कीती सीगी सानू ए बेनीफिट MSME दी तरक्की वास्ते दित्ते जाण। मैनूं लगदा भास्कर साहब सनअतकारां दीआं मंगां दा करके नहीं है कि मीडिया नूं परां करो, सनअतकारां दे कोलों जो कुछ मंगना है कितें सरकार ने होवे तो हुण मीडिया दे सामने थोड़ी मंगणगे। नहीं हुण मंगण मुंगण वाली गल नहीं, हुण तो सरकार जिहदी हुंदी है ना छिन के भी लै लैंदे हुंदे ते उह मंगण वाला टाइम लंघ गया 2017 तो पहले वाला, जद केजरीवाल साहब इत्थे डिनर दी प्लेटां भी वेचदे सीगे, उहदे राही पार्टी दे फंड इकट्ठे किए जाते सीगे, अज हुण प्लेटां वेचण वाला काम खत्म हो गया, हुण तो जिदा मर्जी है आपां कमाना चाहिए तो कमा भी सकते हैं वह सारी गल्लां, पर वजह होर है। कल भी केजरीवाल साहब ने जिहड़ी अमृतसर रैली की उहदे विच मीडिया ने घट रोला पाया, जिस तरीके नाल टीचरां नूं तुसीं कंडक्टर बना के वह बसां दे विच बंद करके भेजता उस पासे, उस तों बावजूद भी जे कुछ एक मीडिया ने खाली कुर्सियां दी फोटो लाती, और जद कल केजरीवाल जिद्दां ही बोलना शुरू होए स्कूल ऑफ एमिनेंस की उस रैली दे विच, उदां ही पंडाल खाली होना शुरू हो गया और केजरीवाल साहब नूं चढ़िया गुस्सा, और बाद चों एक होटल दे विच इस गल नूं मुद्दा बनाया गया कि भगवंत मान जी दे बोलते हुए कोई उठाया नहीं, जे केजरीवाल साहब बोलन लगे तो भीड़ उठन क्यों लग गई, इन्हां नूं डक के हुण जिहड़े वो टीचरां दी ड्यूटी बसां तक सीमित सी ना, अगे चल के हो सकदा टीचरां नूं एक डंडा भी दे दिता जाए कि रैली दे विच्चों जदों केजरीवाल साहब बोलन उहदे विच्चों कोई उठे ना, जिद्दां ही कोई उठे ताड़ डंडा मारो उत्थे ही बह जाए बंदा, हुण इदां दी टीचरां दी PTI दी जां प्रिंसिपलां दी नाल। हुण जे तुसीं गल छेड़ी आ ते छोटी जी टिप्पणी मैनूं लगदा कि इहदे ते कर देणी चाहीदी है कि कुंवर विजय प्रताप ने तो अपनी सरकार की पोल ही खोल के रख दी है, बंदा थोड़ा बहुता तो झकदा है कि तुहाडा सुप्रीमो आया होया भगवंत मान होरां दे मोहरे कह कू लेंदे सीगे जां उन्हां नूं सवाल पुछ लेंदे सीगे, अरविंद केजरीवाल आए हुए हुण जिस जगह का उद्घाटन करन लई उहदे ते किंतु परंतु कर देण कुंवर विजय प्रताप होरी कि इह स्कूल तां पहलां दा ही बणिया होया, इन्हां ने नवां की कीता, हाँ थोड़ी रेनोवेशन की है, मतलब वो तो भेत खोल दिते सर परदे चक दिते कि इन्होंने बनाए कख नहीं है स्कूल ऑफ एमिनेंस, सिर्फ ना ही बदलिया। क्योंकि जिहड़ा प्यो हुंदा ना वह कभी भी पसंद नहीं करता कि उहदे पुत्तर उहदी गलतियां कढ़न, पर कई बार पुत्तर सच की राह ते चलना शुरू हो जाते हैं, उन्होंने प्यो की कीती हुई गलतियां उजागर करन दे विच शायद मज़ा आंदा है
या वो अपनी ड्यूटी समझते हैं या वो पब्लिक के प्रति अपना दायित्व समझते हैं। हुण कुंवर विजय प्रताप उन्हों का पहला टाइम नहीं है जब वो स्कूल ऑफ एमिनेंस के उत्ते उंगलियां चक रहे हैं। बेअदबी के मुद्दे के उत्ते भी कुंवर विजय प्रताप ने अपनी ही सरकार के उत्ते उंगलियां चकी। ड्रग के मामले के और पिछले अमृतसर के जी पार्टी हुई थी उस पार्टी को लैके भी कुंवर विजय प्रताप उन्होंने इशू चक्या और बाद चो एक मंत्री कहना पाया कि इस बर्थडे पार्टी के जो मैनू भी बुलाया जाता तो मैं भी जाता। गल तो उत्थे तक चली गई है। हुण कुंवर विजय प्रताप उन्होंने केजरीवाल हुण चंगे नहीं लगते या केजरीवाल साहब न कुंवर विजय प्रताप चंगे नहीं लगते यह गल तो खैर तुसी बॉडी लैंग्वेज तो बिहेवियर तो गलबात तो पता लगा सकते हो पर सवाल चुकना एक एम एल ए का फर्ज है भावें अपनी पार्टी के ही एम एल ए या सरकार के उत्ते सवाल चके। हुण केजरीवाल साहब दिल्ली तो करते गए वेले पंजाब दे विच हुण जिहड़ी सिक्योरिटी हैगी है कथित तौर पर कहिंदे दिल्ली दे विच भी जिहड़ी केजरीवाल साहब नूं जेड प्लस सिक्योरिटी मिली है दो जेड जेड प्लस सिक्योरिटी हैगी है वह भी। हुण केजरीवाल साहब पिछले दिनों दे विच दिल्ली दे विच भी देखे से तो उन्हां दी सिक्योरिटी दे विच साडे सिख पुलिस कर्मचारी वो देखे गए सीगे। हुण इदां दे हालात दे विच हुण ते अपने पंजाब विच आ गए ने और केजरीवाल साहब नूं भी हुण अपना पंजाब ही लगता है कारण कि दिल्ली दे विच हुण दाल गलदी नहीं ते पंजाब दे विच आके दाल नूं भी गलाइए ते दाल नूं उत्ते भी दाल गालदे ते हैगे थल्ले जिहड़े उह लकड़ां खिच लैंदे ना बल बल दीआं कुंवर विजय प्रताप मार के उत्थे जाके जिहड़ा उह स्यापा पै जांदा। पर हुण कुंवर विजय प्रताप ने एक बहुत वड्डी लीक खिच दित्ती है ये चुनौतियां भी रहणगीआं कुंवर विजय प्रताप लई आउण वाले दिनां दे विच कि इहनूं जस्टिफाई जिहड़ा है उह किवें करनगे उह आम आदमी पार्टी का ये उत्ते किहो जिहा नजरिया रहिंदा कुंवर विजय प्रताप नूं किन्ना कु होर खुड्डे लाइन लाया जांदा पहला भी खुड्डे लाइन ही है एक तरीके नाल उन्हां दी सुनवाई जदों नहीं हुंदी होर किन्ना कु उन्हां नूं किनारे ते कीता जाएगा ते लोग हुण इस सब नूं लैके किदां प्रतिक्रिया लैंदे आ ये तमाम चीज़ां आने वाले दिनों देखण वालियां होणगीआं। पर इधर नाल लगदे हत्थ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरां दी मध्य प्रदेश दे विच चुनावी रैली ने कई संकेत दित्ते ने जिक्र छेड़दे आ छोटे जिन्ने विराम तो बाद। ब्रेक तो बाद तुहाडा स्वागत है। गल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरां दी करदे आ मध्य प्रदेश दे विच रैली 50,000 करोड़ तो वध दे प्रोजैक्टां दा नींह पत्थर रख्या चोणां आ गईआं बड़ा कुछ रख्या जाणा बड़ा कुछ ऐलान किए जाने पर इस रैली दे विच संबोधन करदे आ जिहड़े शब्द नूं करोड़ करोड़ के बोलिया गया वह इशारा इस वल करदा पिया कि पुरानी लीह ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरी ते भाजपा तुरन लग पई आ सनातन दा शब्द एक बार फिर चुनावी मुद्दा बनाउण दी कोशिश है। भास्कर साहब वैसे उहदे उत्ते स्पष्टीकरण बहुत सारे आ गया उदय निधि ने काफ़ी स्पष्टीकरण देता कि मैं इहदे विच खामियां जिहड़ियां सनातन दे विच मैं तां उहनां दे खात्मे की गल कीती सीगी वह सारा कुछ एक पासे हो गया इंडिया गठजोड़ ने उहदे तों किनारा भी कर लिया कि भाई साडा नहीं उहनां दा होगा कल्ले दा निजी तौर पर होगा इत्थों तक भी कहता कि छोटा लीडर आ उहदी गल दा की एडा ध्यान देना। पर प्रधानमंत्री जिस तरीके ना ये गल करदे ना उन्होंने फिक्स कर लिया कि घुमा के इत्थे सूई लैके आनी ही आनी आ सनातन वाले मुद्दे ते। देखो सनातन वाले मुद्दे के उत्ते जब DMK यानी स्टालिन के बेटे उदया निधि ने कोई स्टेटमेंट दिती सी उस टाइम भी यह लगता सीगा कि यह जी 28 पार्टियां का गठबंधन है ये कौन किहड़ी साइड तो खेड रहा क्योंकि कई बार भाजपा नूं बैठे बिठाए कोई मुद्दा दे देना तो यह मुद्दा देन वाली गल सी कि जब यह गल्लां उतरियां कि सनातन धर्म एक कोड है या सनातन धर्म नूं फिनिश कर देना चाहिए खत्म कर देना चाहिए तो उस तो बाद लग्या सीगा कि उदया निधि उन्हां किते हिलते नहीं गए किते कोई किसी ने कुछ करते नहीं दिता जिदा पंजाब दे विच कहिंदे बाहरली हवा आ गई तो वह स्टेटमेंट दे विच हुण उदया निधि उन्होंने अपनी गल नूं माड़ा मोटा जा मिठा जा ठंडा जा करन दी कोशिश कीती है कि मेरा मतलब देखो धर्म दे विच कोई बुराई होए कोई अच्छाई होए नॉर्मली धर्म कोई भी होए भावें मुसलमानी या कोई भी धर्म होए हर धर्म दे विच अच्छाइयां भी होंदियां पर उहदे विचों बुराइयां इंसान कढ़दे ने धर्म कोई भी बुरा नहीं हुंदा और धर्म कदी भी गलत चीज किसी व्यक्ति नूं कढ़दे नहीं पैदा करदे आ बुराइयां पैदा ही वो आप करदे कढ़दे थोड़ियां कढ़ने तां पैदा ही कीती साडा धर्म किसी भी तरीके नाल किसी भी डिस्क्रिमिनेशन नूं नहीं सिखांदा जिदा उहदे ने दी उहनां गल करदे ने और जे धर्म दे विच कुछ इदां दी चीज़ हो रही है तो उन्हों उस धर्म को अपनाण वाले अगर चंगे इंसान ने तो इंसानियत के तौर पर भी वह धर्म को अगे वधाते हैं। हुण बहुत बार गल्लां हुंदी है भी तुसी गऊ दान करो या कुछ भी करो
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਪਰਸਨਲ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ, ਇੱਕ ਸੈਟੀਸਫੈਕਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੀ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਅਪਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅਪਣਾ ਲਓ। ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਰਾਈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਰਾਈਟ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਰਾਈਟ ਟੂ ਵਰਸ਼ਿਪ। ਸਾਡੇ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜਾਂ ਅਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈਗੀ ਕਿ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਰੱਜ ਕੇ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਦੀ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁੱਕ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹ ਧਾਰਮਿਕ ਜਿਹੜੇ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੂਜਣ ਵਾਲੇ, ਉਹਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਜਤਾਉਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ, ਇੱਕ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਅਹੁਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਘਰੋੜ ਘਰੋੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਇਹ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂਲ ਮੁੱਦਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਦੇਖੋ, ਜਦ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤੇ ਮੁੱਦੇ ਨਾ ਹੋਣ ਨਾ, ਤਦ ਤੇ ਇਹ ਧਾਰਮਿਕ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੋਲੀਟਿਕਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੀਜੇਪੀ 200 ਤੋਂ 200 ਹੋਈ ਹੈ। ਉਸ ਅਡਵਾਨੀ ਜੀ ਦੀ ਰੱਥ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੀਜੇਪੀ ਆਪਣੇ ਬਲਬੂਤੇ ਤੇ ਕਦੀ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੁੱਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਹੁਣ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਯੋਧਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਦਾ ਸ਼ਿਲਾਨਿਆਸ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਮੰਦਰ ਓਪਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੰਦਰ ਓਪਨ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਔਰ ਪ੍ਰਾਣ ਜਿਹੜੀ ਮੂਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪ੍ਰਾਣ ਪ੍ਰਤੀਗਿਆ ਟਾਈਪ, ਉਹ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਧਰਮ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਿਖਰ 'ਤੇ ਹੋਏਗਾ। ਪਰ ਚਲੋ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਮ ਜਨਤਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਧਰਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੀ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਪੋਲੀਟਿਕਸ, ਪਬਲਿਕ ਵੈਲਫੇਅਰ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਿਰਫ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਵੋਟ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇਖੋ, ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਤੂ ਪਰੰਤੂ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੀ ਅਲਾਓ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮਾਡਲ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਵੀ ਲੀਡਰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਮੰਦਿਰ, ਗਿਰਜਾਘਰ, ਮਸਜਿਦ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੈਲੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਲੀਗਲ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਸਾਡੇ ਮਾਡਲ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗਾ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੋਗੇ, ਪਰ ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਕੋਈ ਮੁੱਦੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਛੱਡਦੇ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਵਿੱਚ ਸਭ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨੈਰੇਟਿਵ ਕਿਹੜਾ ਸੈੱਟ ਕਰੋਗੇ, ਔਰ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅਜੇ ਇੰਡੀਆ ਅਲਾਇੰਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਭਾਵੇਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅਲਾਇੰਸ ਪਾਰਟਨਰ ਨੇ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਟਿੱਪਣੀ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਬੀਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਰੈਲੀ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਨਾਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦ ਅਸੈਂਬਲੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣਗੇ ਤਦ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਪਰ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰਨਾ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਅਲਾਇੰਸ ਦਾ ਕੋਮਨ ਮਿਨੀਮਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ, ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਦੀ ਖਿਲਾਫਤ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਾਂਗਰਸ ਲੱਖ ਚਾਹੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਜੋੜ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੱਤੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਸਨਾਤਨੀ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਵੀ ਹੇ ਰਾਮ ਸੀਗੇ, ਸਨਾਤਨੀ ਸੀਗੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਨਾਤਨੀ ਸੀ, ਜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਂਸਦ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਨਹੀਂ ਆ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੰਟਰਾਡਿਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੰਟਰਾਡਿਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਹਰ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਕੰਟਰਾਡਿਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕੰਟਰਾਡਿਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਡਿਬੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਬੇਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤਾਂ ਵੀ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਹਵਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ, ਕਿਸੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਕਿ ਵੀ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਸੀਗਾ ਉਹ ਉੱਦਾਂ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਬੇਕਾਰ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਹਰਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਕੰਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਚਾਹੇ, ਲੋਕ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਣ, ਉਹ ਹੋਣਾ ਉਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਰ ਹਾਂ, ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼
सियासी पार्टियां नू लगातार हुंदी है, विरोधी पार्टियां सरकार नू घेरन वास्ते कई बार मुद्दे पैदा भी कर दिंदी है। यही वजह है कि किहड़े मीडिया दे नाल हुण विरोधी पार्टियां ने गल करनी है, उहदा एक डिसीजन उन्होंने ले लिया 12 एंकरां नू बैन करके। हुण दसो 12 एंकरां नू बैन करके की इंडिया अलायंस या विरोधी पार्टियां कुछ खट लैणगियां? पर चलो गल्लां हुंदियां अगे तक तुरदियां। बहुत सारिया चीज़ा है, संकेत देने की भी कोशिश होंगी है कि भाई असल मुल्क आ कुछ हो रहा, मीडिया की कर रहा, साड़ी सुनवाई क्यों नहीं हो रही। और इतने प्रधानमंत्री हुई जो इंडिया गठजोड़ का ना तक लेना मुनासिब नहीं समझते, वह घमंडिया कह के उन्हें संबोधन करते हैं, ये तो यह भी पता लग जाता है कि हाँ हिलजुलता हुई है इस नाम के नाल, जिदा करके प्रधानमंत्री तक उस गठजोड़ का नाम नहीं ले पा रहे, उन्हां नूं उहदे बदले दे विच इक शब्द घड़ना पैंदा। पर यह सारिया चीज़ा दोबारा सत्ता च लियाउण दे लई कितनियां मददगार साबित होणगियां, ये फिलहाल चोणां दे नतीजे दसणगे। पर भाजपा के अंदर जिहड़ी हिलजुल है ना, जिहड़ियां बगावत दीआं सुरां उठदीआं पईआं ने, वह चिंता वधाउण वालीआं वी ने भाजपा लई। उमा भारती मध्य प्रदेश दे विच ही चोण रैली नूं संबोधन करदे आ, ते मध्य प्रदेश तों ही उमा भारती एक ऐलान कर दिंदी आ, जिक्र छेड़दे आ छोटे जिहे विराम तों बाद। ब्रेक तो बाद स्वागत है। उमा भारती एक ब्रेक एक गैप उन्होंने दिता, तो इस गैप के दरम्यान उन्होंने अगले नेड़ली पीढ़ी के बंदों एडजस्ट किया गया, मंत्री भी बना दिता गया पिछले दिन ही। पर इस सब के दरम्यान उमा भारती जिहड़ी यात्रा आरंभ की गई सी मध्य प्रदेश तो उहदे च नहीं सद्या गया, गुस्से हो गए उमा भारती। भास्कर साहब भाजपा कहती है 75 साल वाले आप रखने नहीं है, टिकट नहीं देनी, वो मार्गदर्शन मंडल से जाएंगे। उमा भारती ने लीक खिंच के कहता, कहते मैं छुट्टी ली सी 5 साल की, मैं बहुत काम किया, यह ना समझियो मैं सियासत छड्ड दित्ती आ, चोण इस बार लड़नी आ, भावें मैं 75 साल की होवां भावें मैं 85 साल की होवां, मतलब या तो शर्तां भंग करके नियम भंग करके भाजपा मैं टिकट दे, जे लड़नी आ तो फिर जे भाजपा नहीं टिकट दी तो की करनगे। वैसे 75 साल की हो गई है उमा भारती, मैनू लगता है नेड़े तेड़ी है जे हो गई हैं, तो फिर उमा भारती जी अडवाणी उन्होंने भी इस गल के उत्ते मार्गदर्शक मंडल के भेजा से भी 75 टप गए हैं। और हुण गल्लां तो यह भी चल गई है कि जे बीजेपी की सरकार ऐतकी बन भी गई तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्होंने 2 साल तो वध प्रधानमंत्री नहीं रह सकते, क्योंकि सरकार बनन की सूरत 2 साल बाद 75 टप जाएंगे। और इस मुद्दे के उत्ते बीजेपी के बहुत व्डे व्डे आगुआ नाल भी मेरी कई बार गल हुई है, उन्होंने यह किया है कि नियम सारे वास्ते एक है, तो नरेंद्र मोदी उन्हें चाहे जिन्हें मर्जी पावरफुल होन उस नियम नू खुद वास्ते वो बदल नहीं सकते। एक इत्थे मैं विच थोड़ी जी इनवॉल्वमेंट करनी चाहुंदा, उसे मध्य प्रदेश दे विच ज्योतिरादित्य सिंधिया दे बहुत खासम खास नू जिहड़ा 75 साल तो उपर आ इस बार उन्हें टिकट दिती है। देखो अगर यह टिकट दिती है तो समझो फिर मोदी साहब आने वाले टाइम, क्योंकि कई बार जब नियम ही तोड़ने होंगे पहले किसी होर वास्ते तोड़ो फिर अपने वास्ते तोड़ना होर आसान हो जाता है। तुसीं इस गल नू इस गल की इंडीकेशन भी देखो, जे उहदे वास्ते नियम तोड़े जा सकते हैं तो फिर उमा भारती वास्ते क्यों नहीं। हुण वसुंधरा राजे सिंधिया उन्होंने जिस तरीके नाल राजस्थान की पॉलिटिक्स के विच हाशिया ते धकेल दिता गया है, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्होंने आप अपने हत्थां दे विच राजस्थान की कमान लै ली है, तो उस तो बाद वसुंधरा राजे सिंधिया किसी भी तरीके का रिवोल्ट करेगी। और इदा का ही रिवोल्ट की आशंका हुण उमा भारती नाल भी थी, उमा भारती ने कई बार रिवोल्ट करके भी देख लिया और भाजपा के अगेंस्ट उन्होंने जाके भी देख लिया, पर उमा भारती उन्होंने कद राजनीतिक तौर पर थले होया सीगा। हुण उमा भारती उन्होंने इस धमकी नूं किन्ना कु सीरीयसली लिता जा सकता है यह तो मैनूं नहीं पता, पर यह जरूर तय वे कि जे मध्य प्रदेश के विच एक लीडर वास्ते यह रूल तोड़िया गया तो फिर साढ़े जिहड़े कैप्टन अमरिंदर सिंह ने वह भी तो 80-82 के हो गए ने, उन्हां नाल भी तो दिल करता है कि एक बार फिर पंजाब का मुख्यमंत्री बना, तो बीजेपी उन्होंने कोई तवज्जो दे नहीं रही, तो दूजे पासे वो मध्य प्रदेश दे विच बाबा जी नूं देती टिकट, आ जिहड़ा हिसाब किताब हैगा इस एक अपने आप ही इंडीकेशन हैगा, क्योंकि तुसी गल मध्य प्रदेश की गल करते हो तो मध्य प्रदेश दे विच तुसी ही यह गल की सी एक बार कि RSS दे एक सीनियर आगू ने वखरी पार्टी बना ली है, और मेरे ख्याल नाल ना भी उहदा भारतीय जनहित पार्टी है जी, और वह इस करके बनाई है कि जिस तरीके नाल कांग्रेसीकरण
मध्य प्रदेश दे विच भाजपा का हो रहा है, इदां दे ही इल्जाम पंजाब विच भी लगे ने। ते ए सारी गल्लां हालांकि उन्हां दी इंटरनल बिकरिंग का रूप जरूर फिलहाल देखिया जा सकता है, पर किसी ना किसी जगह नरेंद्र मोदी उन्हां दे 75 साल होने तो बाद उन्हां दी प्रधानमंत्री वजों उस कुर्सी ते बैठन दी राह पदरी जरूर की गई है इन्हां छोटे मोटे फैसलों के राही। मैंने नाल ही गूगल खोल लिया, मैं कहा ऐवें कोई गलती ना हो जाए। 64 साल दे जे दिखा रहे उमा भारती नूं, हैगा जे समा काफ़ी सारा, तो टिकट तो मिल जानी है पक्के तौर पर, दावा भी मैनूं लगता कि एक थप्पड़ के ताइयों वो करदे आ। पर एक गल हो रहा भास्कर साहब कि भाजपा च इदां दी धड़ेबंदी पहलां कदे नज़र आई नहीं पिछले कुछ समय तो, जिदा दी हुण आ 24 दीआं चोणां तो पहलां निकल के आ रही है। इधर उमा भारती का यह कहना कि जो मर्जी कर लो मैं चोण लड़ांगी, उधर वसुंधरा राजे का वक्री यात्रा कढ़नी भाजपा तो अलहदा होकर धार्मिक यात्रा, तो भाजपा का उन्हें किसी भी कमेटी के अजे तक ना पाया जाना, इनू लेके चर्चा चलती है। फिर राजस्थान के कैलाश मेघवाल होरी अर्जुन राम मेघवाल चोर नंबर एक कह देंगे। आ हुण खबर यह निकल के आई सी पिछले दिन कि उन्होंने कैलाश मेघवाल पार्टी तो बाहर कढ़ दिता, चलो टाटा बाय बाय। तो वह चीज़ा जिस तरीके हो रही ने, अनुशासन टुट रहा है या तिलिसम टुट रहा है? तुसी कदी सुनिया सीगा पंजाब दे विच कि अश्विनी शर्मा जिहड़े प्रधान सीगे जाखड़ साहब की प्रधानगी तो बाद वो पार्टी तो मूँह बना लैन, वो पार्टी के किसी भी ऑफिशियल प्रोग्राम दे विच ना जान? पंजाब दे विच ते घट तो घट इदां दी रिवायत या रीति रिवाज भाजपा दे विच कदी भी नहीं देखे गए, और हजे भी भावें अश्विनी शर्मा उन्होंने पार्टी तो नाराज से नजर आते हैं, पर जब कभी मीडिया वाले टक्कर जाते हैं वो कहते नहीं मेरी तो कोई नाराजगी नहीं। और जाखड़ साहब को भी फोन करके, क्योंकि जाखड़ साहब के हवाले के नाल ही यह गल कह रहे हैं कि वह कहते थोड़े नाल कोई नाराजगी नहीं, पार्टी नाल नाराजगी है। और जाखड़ साहब लिस्ट फाइनल करने वास्ते पंजाब की पंजाब बीजेपी की कार्यकारिणी बना के बड़े टाइम तो लगे हुए ने, अगस्त 31 तक यह लिस्ट आनी सी, हुण सितंबर अद्धा लंघ गया हजे तक लिस्ट फाइनल नहीं हुई। और अगले कह दें बैलेंस करके आओ, टकसाली बीजेपी ते नवे कांग्रेसी उन्होंने इकट्ठे करो। और इदा के मौके दे विच जद इदा दी खबरां छपदी है कि राजा वड़िंग उन्होंने कहते हैं कि पंजाब दे फॉर्मर कांग्रेस मिनिस्टर जिहड़े भाजपा दे विच गलती नाल चले गए थी, वो कभी भी कांग्रेस मुड़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक राजनीतिक कन्फ्यूजन पंजाबी च कहिंदे ने भंबल भूसा, वो तो पै जांदा है, और उस भंबल भूसे तो कढ़न पाण नूं की हैगा, या फिर यह सिर्फ भंबल भूसा बन के ही इलैक्शन तक इदा ही चलू, यह गल देखने वाली। बहुत सारिया चीज़ा ने मामला तो इत्थे जाके भी अटकया होया आ कि जे किते भाजपा सत्ता च आ जाएगी तीजी बार, जे किते भारतीय जनता पार्टी दीआं सीटां 272 तो हेठां आईआं जिहड़ीआं पूर्ण बहुमत दीआं सीटां चाहीदीआं ने, जे उहदे तो घट आईआं तो बहुत सारे लोग ते नाल सहयोगी दल इहोजा भी बैठे आ जिहड़े इस शर्त ते समर्थन देने लई तैयार होणगे कि भाई प्रधानमंत्री दा चेहरा बदल दिओ, असीं इस चेहरे की अगवाई दे विच काम नहीं करना, क्योंकि जिन्ना कु इह चेहरा कैश कीता गया उन्ना कु उस चेहरे ने कईआं दी पॉलिटिक्स नूं खुड्डे लाइन भी लाया। जिहड़ियां पार्टियां गठजोड़ दे विच सी, जे शिवसेना गठजोड़ च सी ते उह तोड़ दित्ती गई, जे इसे तरीके नाल नीतीश कुमार की पार्टी गठजोड़ दे विच सी ते नीतीश कुमार दे लई इह स्थिति पैदा हो गई कि लो भाई अज भी टुटे भलके भी टुटे, गठजोड़ दे विच जे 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 पी सीगी हरियाणे दे विच ते उस पार्टी नूं भी एक समय यह अहसास करवाया गया तुहाडी लोड़ नहीं आ सानू वक्खरे जाना ते जाओ कोई फर्क नहीं पैंदा साडी सरकार डिगण वाली नहीं आ, पर फिर जदों स्थितियां थोड़ियां जिहियां चिंताजनक बणदियां ते फिर टिकाणे ते कर लिया जांदा उहनां नूं कि नहीं तुहाडे नाल आ। JDS दे विरोध दे विच चोण लड़ी जांदी है कर्नाटका दे विच ते हुण JDS दे नाल सांझां पा लईआं जांदियां, अजीत पवार नूं चक्की पसवाउण दीआं गल्लां कीतीआं जांदियां, फिर उहनूं फाइनांस मिनिस्टर भी बना दित्ता जांदा। मतलब इह पॉलिटिक्स अपने तरीके नाल चलदी है, रंग वटाउंदी है, ढंग वटाउंदी है, तौर तरीके इहदे बदलदे आ, ते कदी कदी उह कुछ हो जांदा जिहदे बारे तुसीं सोचिआ तक नहीं हुंदा। हुण अज उह मध्य प्रदेश च हो रिहा कि 50,000 करोड़ दे विकास कार्ज भाजपा नूं सत्ता च लिआउणगे जां जिहड़े भाजपा ही बगावत कर रहे ने उत्थे मध्य प्रदेश दे विच, उहनां दी बगावत इन्हां तमाम ऐलाननामिआं दे उत्ते भारी पैगी। चोणां दे नतीजे दसणगे, उडीक रखांगे उहनां दी, नज़र भी रखांगे, पर फिलहाल दिओ इजाज़त जसवीर नूं, देखदे रहो TV पंजाब।